लाजवाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सलामुन अलल मुरसलीन। एक बार दरूद शरीफ पढ़ लें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ताकि हम लोगों के साथ में अल्लाह की 10 रहमतें शामिल हो जाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज मैं जो वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ उसमें आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। आप उसे पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरा देखें और मैं उसके अंदर आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूँ उसे बराबर फॉलो करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, बताते हैं आज हम कौन सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आप लोगों के साथ में इन 3 चीज़ों का काढ़ा शेयर करूँगा। यह है काली मिर्च 1 चम्मच, यह 1 इंच का अदरक का टुकड़ा, ये 2 चम्मच समझ लीजिए गुड़। इसके साथ एक और सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे, वो जिस टाइम डालूँगा उस टाइम बताऊँगा। आप लोग मेरे वीडियो में बने रहिए और इसका रेसिपी देखिए। हमने गैस पे पतीली रख लिया है, अभी इसको गैस ऑन कर लेंगे और ये 1 गिलास पानी डाल देंगे। ये काली मिर्च को हम इमाम दस्ते में कूट के फिर इसमें मिलाएंगे। ये हमने क्रश कर लिया इसमें और इसको डाल देते हैं। इसको उसी टाइम ताज़ा ताज़ा क्रश करें, नहीं तो इसकी तासीर फिर उड़ जाती है। अब उसी के अंदर हम ये अदरक को भी कुचल को इसको भी डालेंगे। ये हो गया, ये भी हम डाल दे रहे हैं। अब इसके बाद में ये गुड़ डाल दें और इसको थोड़ा तेज कर देते हैं, थोड़ा खौलने लगे। स्लो करके स्लो आंच के अंदर 10 मिनट इसको पकाएंगे ताकि पूरा अरक इसका अदरक का काली मिर्च का उतर आवे पानी के अंदर। उसके बाद फिर हम हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट वो डालेंगे इसके अंदर, जो दूसरा बताया था आपको ना, वो बाद में इसका जूस निकलने के बाद वो इसमें डालेंगे। तो जानने के लिए आप वीडियो में बने रहिए। आप लोग वीडियो पे बने हैं, इसका मतलब है आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो वीडियो को फट से लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए, समझे। और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइए आप कहाँ से देख रहे हैं मेरी वीडियो को, और आपने क्या अपनी ज़िंदगी में अपनी माँ के हाथों ऐसी कोई चीज़ पिए या नहीं पिए। आप कमेंट करके मुझे बताएं इसके बारे में। ये पकते हुए इसको 10 मिनट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे हमारा वो सीक्रेट आइटम। और सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्या है? यह लहसुन है, इसको हम कुचल के इसमें डालेंगे। जो डॉक्टर हजरात उनको मालूम है इसके कितना ज़्यादा फ़ायदा है हमारे बॉडी को। ये जिनको हार्ट ब्लॉकेज है उनके लिए भी। ये हमने क्रश कर लिया है, अब इसको हम डालेंगे। अब इसको 5 मिनट और पकाएंगे इसके अंदर डाल के, ताकि इसका भी अर्क इसके अंदर आ जाए। पानी थोड़ा कम हो गया रहे तो थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। ये इसको धोकर डाल देता हूँ, इसको ज़्यादा तेज कर देता हूँ। ये 5 मिनट और पकेगा तो ये सब लहसुन का इसका आ जाएगा।
ये इसका बास जो रहता है लहसुन का वो ज़रा हमें तकलीफ देता है पीने के टाइम पे, लेकिन ये हमारे लिए बहुत, बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ये सब आप पीना हफ्ते में कम से कम एक बार अगर ठंडी के दिनों में पिएंगे तो डॉक्टर यहाँ जाने से महफूज रहेंगे। आप भी पीजिए, अपने बच्चों लोग को भी पिलाइए। ये हमारा हो गया है, लहसुन डालकर को हमने 7-8 मिनट अच्छे से पका लिया है, रख आ गया। अब हम इसको छान लेते हैं, फिर मिलते हैं। अब हम इसको छान फिल्टर कर रहे हैं। ये गरम गरम ही पिया जाता है, ठंडा करके नहीं पीते। ज़्यादा गर्म रहे तो थोड़ा सा आप ठंडा कर लें। ये हमारा काढ़ा रेडी हो गया है। अब इसको हम इस्तेमाल करेंगे। आप भी रोजाना इस्तेमाल करें, ठंडी में हफ्ते में एक बार तो ज़रूर पिया करें। चलिए फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में दूसरी रेसिपी के साथ में इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों ने वीडियो देखा, आप लोगों को लगता है अगर आप मेरी वीडियो से कुछ सीखे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, कि अच्छी बातें शेयर करना भी दीन का एक हिस्सा है। अल्लाह ताला उसकी भी नेकियां हमें देता है। और आप हमारे चैनल को लगे कि हाँ कुछ सीख रहे हैं चैनल से, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और इंशाल्लाह फिर किसी दूसरी रेसिपी में, दूसरी वीडियो के अंदर फिर आपसे मिलते हैं। अल्लाह ताला हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन।